तो अभी मेरे पास है 2 हिमालयन। लिया था अप्रैल 14 को वो बाई हुआ था, और ये बाई हुआ था अप्रैल 25, मतलब सेम लॉट का ही गाड़ी है। तो अभी पहले आप लोग आवाज़ सुन लो, उसके बाद डिसाइड करना। अभी मैं रेंज इंक्रीज़ कर रहा हूँ तो 3 RPM पे होल्ड है। तो ये है इसका आवाज़। उसके बाद आप लोगों को सुनाते वो वाला बाइक का आवाज़ जिसमें मेन प्रॉब्लम है। अभी मैं आवाज़ इंक्रीज़ कर रहा हूँ टू 3 RPM। तो ये है इसका आवाज़। गाड़ी चली है सिर्फ 500 किलोमीटर, और ये वाला जो वाइट हिमालयन है उसका गाड़ी चला है 4000 किलोमीटर। तो ये वाला जो गाड़ी है इसका आवाज़ ख़राब होना चाहिए इससे। यह भी स्टॉक गाड़ी है, इसका थंप होना चाहिए, लेकिन इसका उल्टा है। इसका थंप छोड़ के वो किट के आवाज़ आ रहा है। ये वाला जो ब्लू हिमालयन है इसका फर्स्ट सर्विस हुआ है ऑलमोस्ट 400 किलोमीटर के आसपास। मतलब फर्स्ट सर्विस के बाद सिर्फ गाड़ी चली है 100 किलोमीटर, और इंजन ऑयल देखो कहाँ पे आ गया है। ठीक है। और ये वाला जो गाड़ी है इसका सेकंड सर्विस हुआ है, उसके बाद ये चला है वही 80 to 90 किलोमीटर। और ये वाला जो इंजन ऑयल है ये यहाँ पे। तो शोरूम वालों ने क्या किया था, वो वाला जो गाड़ी है उसमें इंजन ऑयल कम भरा था, तो उसके वजह से मुझे नहीं पता वो वाला उसके वजह से आ रहा है कि नहीं। लेकिन अगर आप लोग ध्यान से सुनोगे तो ये बाइक का ना थोड़ा कट आवाज़ आ रहा है इंजन हेड से। मुझे जितना लग रहा है वो इंजन हेड का आवाज़ है। प्रॉब्लम आया है ये फर्स्ट सर्विस के बाद से ही आया है। तो हम लोग अभी चिंसुरा से बोल रहे हैं। तो हम लोग गए थे यूनिवर्सल ट्रेडर्स चिंसुरा। इसका जो लोकेशन है मैं नीचे डाल दूँगा। पहले तो हम लोग सर्विस के 10 दिन बाद हम लोग गए थे यूनिवर्सल ट्रेडर्स में। उन लोगों ने बोला कि कोई इंजन नॉइज़ नहीं आ रहा है। तो हम लोगों ने बोला कि ठीक है, एक और हिमालयन है वो लेके आता हूँ, वो आप चेक कीजिए। के बाद उन लोगों ने बोला कि हाँ थोड़ा बहुत आवाज़ आ रहा है, शायद इंजन हेड का आवाज़ है। थोड़ा जो वाल्व का इशू होता है, वाल्व का जो गैपिंग होता है, मुझे इतना टेक्निकल नहीं पता। तो उन लोगों ने बोला वाल्व का इशू हो सकता है या फिर मैग्नेट का इशू हो सकता है। तो आप एक काम कीजिए, हम लोग 2 हफ्ते में आपको मैसेज करते हैं। अब टेक्नीशियन आएगा बाहर से, वो देखेंगे तभी हम लोग इंजन टच कर सकते हैं। ठीक है। उस बीतने के बाद उन लोगों ने आज कॉल किया था कि हाँ टेक्नीशियन आया है, आप आ जाइए। पहले तो हम लोग गए वहाँ पे 15 मिनट खड़ा करके रखा हम लोगों को। फिर वहाँ पे एक नॉर्मल टेक्नीशियन जो उन लोगों के पास है वो आया। उन्होंने टेस्ट राइड लिया गाड़ी का। पीछे जो है वो जो स्पेशलिस्ट टेक्नीशियन थे वो बैठे, गाड़ी चला के आते हैं, फिर बताते हैं कि हाँ कोई नॉइज़ नहीं है। जबकि 3 हफ्ते पहले उन लोगों ने बोला था कि नॉइज़ है, टेक्नीशियन आएगा, इंजन नट खोलेगा, चेक होगा पूरा गाड़ी। तो उस टाइम उन लोगों ने डिनाई कर दिया, और गाड़ी जो है वो शोरूम के बाहर ही छोड़ दिया, वर्कशॉप में लिया भी नहीं। मैं अभी फ़ोटो डाल दूंगा स्क्रीन पे, ये रहा फ़ोटो। तो मेरा गाड़ी यहाँ पे पड़ा हुआ था 20 मिनट। फिर मतलब उन लोगों ने कुछ बोला नहीं, गाड़ी वहाँ पे छोड़ा और अंदर चले गए। तो मैं उनके पीछे पीछे चल रहा था, क्योंकि गाड़ी हम लोगों का है ना, तो कंज्यूमर हम है। तो उसके बाद हम लोग गए और उन लोगों से पूछे कि क्या मतलब बात क्या है। उन लोगों ने बोला कि एक मीटर डिटेक्ट करने के लिए उन लोगों के पास कुछ है, वो लोग मीटर डिटेक्ट करेंगे तो वहाँ पे रीडिंग आएगा, उसको कंपनी में वो लोग भेजेंगे। तो फिर उसके बाद वो लोग, इसमें 2 लोग बैठे, एक और हिमालयन था उसमें 2 लोग बैठे। फिर वो लोग गाड़ी लेके निकल गए। फिर ऑलमोस्ट आधा घंटे के बाद वो लोग गाड़ी लेके आया। उन लोगों के हाथ में मीटर था नहीं। ठीक है, मैं मतलब जो है वो बता रहा हूँ, मैं उसमें कमेंट नहीं कर रहा हूँ कि उन लोगों ने क्या किया नहीं किया। वो लोग गाड़ी लेके आते हैं, फिर गाड़ी बाहर छोड़ते हैं, गाड़ी छोड़ के फिर अंदर चले जाते हैं। मैं पीछे गया, मैं पीछे जाके फिर से पूछा कि मतलब
बात क्या है, बताओगे तो मतलब क्या दिक्कत क्या है। तो उन लोगों ने बोला कि हाँ हम लोगों ने रीडिंग ले लिया है, इसको हम लोग कंपनी में भेजेंगे, तो कंपनी वाला डिसाइड करेगा आवाज़ ठीक है नहीं है। मेल उसके भेजेंगे, बाद मेल। हाँ मेल करेंगे वो लोग मेल करेंगे। तो मैंने बोला कि ठीक है, उस मेल में मेरे को सीसी में रख लेना। तो उन्होंने बोला मैं तो वैसे सीसी में नहीं रख सकता, मैं जो मेल भेजूंगा उसको फ़ोटो भेज दूंगा। मैं बोला ठीक है चलो, आज शनिवार है और वो लोग सोमवार को भेजेंगे। हाँ उन लोगों ने बोला कि सोमवार को वो लोग हम लोगों को फ़ोटो भेज देंगे मेल का। तो यही है कि ये लोग पहले तो इंजन खोल नहीं सकते बिना कंपनी परमिशन के। पता नहीं दूसरे जो इन लोगों के पास मॉडल है रॉयल एनफील्ड के, वो तो खोल सकते हैं, लेकिन इसका कुछ अलग नॉर्म्स एंड रेगुलेशंस हो सकता है। तो वो हुआ। और हाँ मैं अपना भी थोड़ा बता देता हूँ, तो आप लोगों को समझ में आएगा क्यों यूनिवर्सल ट्रेडर्स मतलब इतना ख़राब उन लोगों का रेपुटेशन है। मैंने गाड़ी जब लिया था, मेरा भी चिंचुरा का ही गाड़ी है WB16, तो मतलब वो लोग हर एक चीज़ में ना कुछ खामियां उन लोगों का छूट जाता है। मेरा जैसे तो ये वाला जो नट है ना, फर्स्ट सर्विस जब किया था ये वाला नट लूज था, मुझे पता नहीं था, मैं तब गाड़ी चला रहा था। उसके बाद ये वाला जो है ना ये खुल के नीचे आ गया, इसके बाद इसमें लगा बहुत बार। फिर ये देखो ये स्क्रैचेस दिख रहा है आपको, ये इसी के है। मेरा तो कोई गलती है नहीं, ये गलती है यूनिवर्सल ट्रेडर्स का। एक फर्स्ट सर्विस है जिसमें कुछ होता भी नहीं है, सिर्फ इंजन ऑयल चेंज होता है और ऑयल फिल्टर शायद चेंज होता है, मुझे पता नहीं, 2 ही चीज़ें चेंज होती है। तो उन लोगों ने ऐसा किया, तो अब एज अ कंज्यूमर मैं भुगत रहा हूँ इसमें। अब इसके बाद ये मेरे भैया गए, भैया का भी गाड़ी में इशू हुआ। ये फर्स्ट सर्विस के पहले नहीं था। नोट मेरा जो गाड़ी है इसमें पहले जब चल रहा था ये तो सही था, इसमें कोई नॉइज़ नहीं था, लेकिन मैंने जब फास्ट सर्विस किया उसके बाद वो सर्विस सेंटर से निकलते हुए ही ये आवाज़ आ गया गाड़ी में। ये हम बाइकर्स लोग जो है ना, हम पैसा बचा के हम लोग जो है अपना ये जो है ड्रीम है ये हम लोगों का हम पूरा करते। इतना पैसा इसके ऊपर डाला है हम लोगों ने, तो आरी को इतना मतलब इतना तो शर्म आना चाहिए कि कस्टमर के साथ कैसा बिहेवियर करना चाहिए। वो कंप्लेन वो सॉल्व नहीं हुआ। मैं जैसे ही गया ना शोरूम पे गाड़ी लेके कि हाँ कंप्लेन किया है वो सॉल्व करके दो, वो लोग पहले ही एक शीट लेके आते हैं कि इसको साइन करो पहले कि कस्टमर इज सेटिस्फाइड। मैं सेटिस्फाइड हुई नहीं, मैं कैसे साइन कर लूँ? ठीक है, ये आरी को समझना चाहिए। ये तो डीलर टू डीलर वेरी करता है, ये डीलर बहुत ही ख़राब है। पहले तो मैं आरी को कांटेक्ट करने का कोशिश कर रहा हूँ, अगर हो सके तो और कांटेक्ट करूँगा। आरी को बताऊँगा कि एज अ कंपनी हाँ कंज्यूमर को समझे, ये डीलर अच्छा नहीं है। मैं सारे फोटोज़ वीडियोज़ जो भी है मैं डाल दूँगा, सारे कंप्लेंट्स जो है उसका भी स्क्रीनशॉट डाल दूँगा इसमें। आरी वालों थोड़ा ये देखना चाहिए, हम लोग इतना खर्चा करते हैं, सर्विस तो सही से नहीं मिलता और बिहेवियर भी बहुत ख़राब है इन लोगों का, तो आगे से देख लीजिएगा। और ये तो रहेगा, ये शायद मुझे पता नहीं इसका प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होगा, पता नहीं। इसका अपडेट देंगे, अपडेट हम आप लोगों को देते रहेंगे, क्योंकि कल हम लोग भेज रहे हैं ना गाड़ी, किसी और सर्विस सेंटर में गाड़ी भेज रहे हैं, दूसरे सर्विस वहाँ सेंटर में से भेज जो रहे भी हैं। अपडेट आता है मैं आप लोगों को बताते जाऊंगा और यूनिवर्सल ट्रेडर्स को भी बताते जाऊंगा कि मतलब उन लोगों ने बोला ना मंडे वो लोग फ़ोटो भेजेंगे। मंडे तो फ़ोटो आएगा नहीं मेरे को पता है, लेकिन अपडेट करते रहेंगे। अगर किसी का ये प्रॉब्लम आ रहा है आप लोग रिलेट कर सकते हो तो देखते जाओ। मतलब हम लोगों को भी नहीं पता कैसा क्या SOP है, स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर है कंपनी का, तो जैसे होता जाएगा हम लोग बताते जाएंगे।